4 बेटियां थी और अब फिर से उसने अंडा दिया हुआ था। चिड़िया रानी की सास, जिसे बेटियों से सख्त नफरत थी, वो अपनी बहू से कहती है, बहू सुन लो, अब के बार अगर तुम्हारे अंडे से बेटा ना निकला तो मैं तुम्हारे साथ साथ तुम्हारी इन बेटियों को भी घर से निकाल दूंगी। माँ जी, इसमें मेरा क्या दोष है? बेटा या बेटी ये तो ऊपर वाले की देन है। मुझे मेरे घर का वारिस चाहिए, मुझे और कुछ नहीं पता। ये कहते हुए चिड़िया की सास घर से बाहर चली जाती है। चिड़िया की बड़ी बेटी, जिसका नाम गुड़िया था, उसे दादी की बातों की सब समझ आ रही थी। वो अपनी माँ से कहती है, मम्मा, दादी गंदी है। जब आप घर से बाहर जाती हैं तो दादी हमें मारती भी है। नहीं बेटी, बड़ों को ऐसे नहीं कहते। दादी माँ ठीक हो जाएंगी और एक ना एक दिन आपसे बहुत प्यार करेंगी। चिड़िया की सास नदी पर बैठी हुई थी कि वहाँ गौरी कव्वी आ जाती है। सुना है तुम्हारी बहू ने फिर से अंडा दिया है। हाँ गौरी, अंडा तो दिया है, मगर मैं डर रही हूँ कि कहीं इस बार फिर से अंडे से बेटी ही ना निकल आए। पहले ही 4 बेटियां हैं, मेरा बेटा तो इन बेटियों को बिहाते बिहाते ही बूढ़ा हो जाएगा। क्या वो किक्कर के पेड़ पर पुराना घोंसला तुम्हारा ही है ना? हाँ गौरी, वो हमारा ही पुराना घोंसला है। तो फिर अपनी बहू को किसी तरह वो अंडा देकर उस घोंसले में भेज दो। अगर अंडे से बेटा निकले तो बहू और पोते को घर वापस ले आना, और अगर बेटी निकले तो छोड़ आना बाकी बेटियों को भी उस मनहूस बहू के पास ही। चिड़िया की सास को गौरी की बात अच्छी लगती है। मैं ऐसा ही करती हूँ, मैं आज ही अपने बेटे से बात करती हूँ। फिर चिड़िया की सास अपने घर चली जाती है। बूढ़ी चिड़िया, तुम तो गई काम से। घर जाकर चिड़िया की सास अपने बेटे से बात करती है। बेटा, इस घर में छाया है, इसलिए हमारी बहू के अंडों में से बेटे नहीं बल्कि बेटियां निकलती हैं। क्या मतलब माँ? मैं समझा नहीं। तुम ऐसा करो कि जब तक अंडे से बच्चा बाहर नहीं आ जाता, बहू को और इसके अंडे को कीकर के पेड़ वाले घोंसले में छोड़ आओ। ये सब चिड़िया अपने घोंसले में बैठी सुन रही थी। नहीं सासू माँ, मैं अपनी बेटियों के बिना नहीं रह सकती। चुप चुप रहो, मुझे पोता लेने के लिए जो करना पड़ा मैं करूँगी। रानो, माँ जी ठीक ही कहती हैं। हो सकता है कि इस घर में ही कुछ हो, और वो घोंसला भी तो हमारा ही है, कौन सा किसी और का है। ये सुनकर मम्मा चिड़िया मान जाती है। अगर आप दोनों की खुशी इसी में है तो फिर मुझे और मेरे अंडे को छोड़ आए वहाँ। मम्मा, मैं भी आपके साथ जाऊंगी। मुझे आपके बिना नींद नहीं आएगी। मेरी गुड़िया मेरे पास ही रहेगी, और जब तुम्हारा भाई अंडे से बाहर आ जाएगा तो सब मिलकर तुम्हारी मम्मा और भाई को लेने जाएंगे। गुड़िया भाई का सुनकर खुश हो जाती है और चुप हो जाती है। फिर पापा चिड़िया, मम्मा चिड़िया और अंडे को लेकर घर से निकलता है। वो घोंसला बहुत पुराना था। घोंसला क्या, वहाँ तो चंद तिनके ही बचे थे। पापा चिड़िया अपना अंडा उस टूटे हुए घोंसले में रखता है और मम्मा चिड़िया अपने अंडे के ऊपर बैठ जाती है। आप खुश हैं ना? मैं तो खुश हूँ, बस हमारे अंडे से बेटा निकल आए तो माँ जी भी राजी हो जाएंगी। मैं तुम्हें भोजन दे जाया करूँगा। जब तक अंडे से बच्चा बाहर नहीं निकल आता, आप मेरी बेटियों को मुझसे मिलवा जाया करना।
मगर उसका पति कुछ बोले बिना वहाँ से चला जाता है। रात हो जाती है। तीनों छोटी बेटियां तो दाना खाकर सो जाती हैं, मगर गुड़िया अपनी मम्मा को याद करके रो रही थी। फिर पापा चिड़िया गुड़िया को अपने साथ लटा लेता है। गुड़िया बेटी चुप हो जाओ, क्या आप नहीं चाहती कि आपका भाई हो? मुझे भाई के आने की बहुत खुशी है। लड़खड़ाती हुई आवाज में गुड़िया अपने पापा से ऐसे कहती है। तो फिर चंद दिनों बाद आपकी मम्मा भाई को लेकर इसी घर में आ जाएगी। गुड़िया फिर से भाई का सुनकर चुप हो जाती है और अपने पापा के साथ लगकर सो जाती है। रात की खामोशी में मम्मा चिड़िया को अपनी बेटियों की बहुत याद आ रही थी। वो सारी रात जाग कर गुजारती है। सुबह हो जाती है और फिर शाम, रात और फिर सुबह, ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। और फिर एक सुबह चिड़िया का अंडा फूटता है और उस अंडे में से भी बेटी ही निकलती है, जिसे देखकर मम्मा चिड़िया खुश कम और दुखी ज्यादा थी। वो जानती थी कि अब कभी भी उसकी सास उसे अपने घर में नहीं रखेगी। पास से गुजरते हुए तोते को चिड़िया आवाज देती है। मिठू मिठू सुनो, हमारे घर जाओ और मेरी सास और मेरे पति को बता दो कि हमारे अंडे से बच्चा निकल आया है। बेटा निकला है या बेटी? चिड़िया मिठू से झूठ बोलती है, कहना कि अंडे से बेटा निकला है। फिर मिठू वहाँ से चला जाता है। माँ जी जल्दी जाइए, आपका पोता आया है, पोता। ये सुनकर बूढ़ी चिड़िया तो जैसे जवान हो गई थी। पोता, मेरा पोता आ गया। मिठू चला जाता है और गुड़िया का पापा भी घर आ जाता है, जो किसी काम से बाहर गया हुआ था। जल्दी चलो बेटा, मेरा पोता आया है, चलो बहू को घर लेकर आते हैं। पापा चिड़िया भी बहुत खुश होता है। पापा, भाई और मम्मा को लेकर जल्दी घर आ जाना, मैं इंतजार कर रही हूँ। फिर चिड़िया की सास और पति घर से निकलते हैं। चिड़िया की सास जाते हुए सबको बताते जा रही थी। पोता आया है मेरे घर में, पोता। मैं पूरे जंगल में मिठाई बांटूंगी। फिर वो दोनों कीकर के पेड़ पर पहुंच जाते हैं। आप आगे? उस दिन के बाद आप वापस लौट कर ही नहीं आए। बहू, ये तो बेटी है। मिठू बता रहा था कि तुम्हारे अंडे से बेटा निकला है। माँ जी, अगर मैं मिठू से बेटी का कहती तो शायद आप ना आती। मनहूस, तुम भी मनहूस और तुम्हारी सारी बेटियां भी मनहूस। चलो बेटा, मैं तुम्हारी दूसरी शादी कर दूंगी। चिड़िया का पति खामोश था, जिसकी खामोशी बता रही थी कि वो भी बेटी के आने से खुश नहीं है। मुझ पर रहम करें, मुझे ऐसे छोड़कर ना जाएं। मैं कैसे रहूंगी अपने बच्चों के बिना। मगर चिड़िया की सास और पति वहाँ से चले जाते हैं। दूसरे दिन मिठू तोता चिड़िया की चारों बेटियों को लेकर चिड़िया के पास आता है, जिन्हें देख मम्मा चिड़िया बहुत खुश होती है और अपनी बेटियों से बहुत प्यार करती है। आपकी सास मुझे रास्ते में मिली थी और उसने तुम्हारी बेटियों को तुम्हारे पास भेजा है। मिठू वहाँ से चला जाता है। मम्मा, मम्मा, दादों ने हमें घर से निकाल दिया था। मैंने कहा था कि दादो गंदी हैं। चुप कर जाओ मेरी जान, आपकी मम्मा है ना। फिर मम्मा चिड़िया
अपनी बेटियों के साथ उसी घोंसले में कुछ दिन गुजारती है और फिर थोड़े दिनों बाद गुड़िया और मम्मा चिड़िया मिलकर घोंसले की मरम्मत कर लेती हैं। चिड़िया अपने बच्चों के प्यार में खो जाती है और सब भूल जाती है कि उसके साथ उसकी सास और पति ने क्या किया था। रानो चिड़िया की सास अपने बेटे की दूसरी शादी कर देती है। क्या उसे अब बाकी की जिंदगी में खुशियाँ मिलेंगी, ये तो समय ही बताएगा। मगर मम्मा चिड़िया अपनी बेटियों के साथ पुराने घोंसले में ही बहुत खुश थी। प्यारे दोस्तों, बेटा हो या बेटी, उन्हें एक समान मान। दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।